अरे यार, मम्मी पापा रोज मुझे बाग में भेज देते हैं। चलो जल्दी से अपने बाग में से पके हुए संतरे को तोड़कर टोकरी को भर लेता हूँ। अरे वाह, हमारे बाग में तो कितने पके हुए संतरे हैं। आज तो सभी पके हुए संतरे को बाजार बेच कर आऊंगा। चलो जल्दी से तोड़ लेता हूँ। अरे इसकी बहन की, मेरे हाथ में तो कांटा चुभ गया। रुक संतरे, तुझे तो मैं अभी सबक सिखाता हूँ। ये ले, तेरी बहन की, तूने मेरे कांटा चुभो या थाने चल। अब जल्दी से इस टोकरी में जा। अरे यार, जल्दी जल्दी से तोड़ लेता हूँ। अरे इसकी बहन की, ये तो कितना ऊपर लगा है, ये तो मेरे हाथ भी नहीं आएगा। रुको, अभी डंडा लेकर आता हूँ। ये ले, तेरी बहन की, वाह टूट गया। चलो अब जल्दी से इसे टोकरी में धर लेता हूँ। चलो दोस्तों, टोकरी तो भर गया। अब मैं घर चला जाता हूँ। आप वीडियो को लाइक कर